अगर आपको बार बार छींक आता है, नाक बंद रहता है, सांस फूलता है, सीने में जकड़न रहता है और जब आप जांच करवाते हैं तो जांच रिपोर्ट में इस्नोफिल बढ़ा हुआ आता है, तो ध्यान दीजिए यह सिर्फ एलर्जी नहीं है, यह शरीर का एक तरह से चेतावनी संकेत है। आज हम जानेंगे एस्नोफिल क्या है, साइनस, एलर्जी, अस्थमा और टीबी रोग में क्या फर्क है, यह रोग क्यों होते हैं और आयुर्वेद प्लस योग से इन्हें कैसे पूरी तरह से ठीक किया जा सकता है। तो सबसे पहले आप इस्नोफिल के बारे में समझिए कि इस्नोफिल रोग क्या है। इस्नोफिल खून की एक प्रकार की सफेद कोशिका है। जब शरीर में एलर्जी, धूल, परागकण, संक्रमण या परजीवी होते हैं तो इस्नोफिल बढ़ जाता है और जब इस्नोफिल बढ़ता है तो बार बार छींक आता है, खांसी आता है, सांस फूलता है, त्वचा पर एलर्जी होता है। यही कारण है इस्नोफिल बढ़ने का और उसका लक्षण। अब आप साइनस के बारे में समझिए कि साइनस रोग क्या है। साइनस हमारे चेहरे की हड्डियों के अंदर हवा भरी छोटी छोटी जगहें हैं। जब ठंड, एलर्जी, धूल, संक्रमण से सूजन हो जाता है तो उसे साइनसाइटिस कहते हैं और जब साइनसाइटिस बढ़ता है तो माथे में दर्द रहने लगता है, नाक बंद हो जाता है, पीला हरा बलगम आने लगता है। यही कारण है और लक्षण है साइनसाइटिस बीमारी का। अब आप एलर्जी के बारे में समझिए कि एलर्जी रोग क्या है। जब शरीर किसी सामान्य चीज को भी खतरा समझ ले, जैसे धूल, फूलों का पराग, ठंडी हवा, तो वह रिएक्शन देता है और उसका शरीर में यह लक्षण दिखने लगता है, छींक आना, खुजली होना, आंखों से पानी आना, नाक बहना। यही कारण है और लक्षण है एलर्जी रोग का। अब आप अस्थमा के बारे में समझिए कि अस्थमा रोग क्या है। अस्थमा में श्वास नलिकाएं संकरी हो जाती हैं और उसका शरीर में यह लक्षण दिखने लगता है, सांस फूलने लगता है, सीने में जकड़न हो जाता है और रात में खांसी आने लगता है और सीटी जैसी आवाज भी आने लगता है। यही कारण है और लक्षण है अस्थमा रोग का। अब आप टीबी के बारे में समझिए कि टीबी रोग क्या है। टीबी एक बैक्टीरियल संक्रमण है। जब यह बैक्टीरियल संक्रमण शरीर में फैलता है तो उसका शरीर में लक्षण देखिए क्या क्या आता है। बहुत ज्यादा खांसी आएगा, बलगम आएगा, लेकिन उस बलगम में ब्लड भी आएगा। शरीर का वजन बिल्कुल धीरे धीरे कम होने लगेगा, रात में पसीना आएगा। यही कारण है और लक्षण है टीबी रोग का। जब किसी को टीबी रोग का लक्षण दिखाई दे तो उस व्यक्ति को तुरंत अपना जांच करवा लेना चाहिए और तत्काल उसका दवा शुरू कर देना चाहिए। आयुर्वेदिक दृष्टिकोण से यह रोग कफ प्लस वात का असंतुलन से होता है। इसका कारण है ठंडी चीजें, बासी भोजन, धूल, देर रात तक जागना, कमजोर पाचन तंत्र से यह सभी रोगों का जन्म होता है। अब जो लोग इस्नोफिल के मरीज हैं उनके लिए आयुर्वेदिक उपचार प्लस योग और परहेज बताने जा रहा हूं। इस्नोफिल के मरीज सुबह गुनगुना पानी पिए और दिन भर पानी पीने के लिए क्या करें कि पानी को 100 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर पर उसको गर्म कर लें और जब वह पानी ठंडा हो जाए तो उसको छान करके मटका में रख दें और उसी पानी का सेवन हमेशा करें। तुलसी प्लस अदरक की चाय का सेवन भी जरूर करें। अगर कब्ज रहता है तो रात में त्रिफला चूर्ण का भी सेवन करें।
परहेज में आपको ठंडी, बासी और मीठा सामान खाना जरूर बंद कर देना चाहिए। और योग में अनुलोम विलोम प्राणायाम प्लस भ्रामरी प्राणायाम आप प्रत्येक दिन करना शुरू कर दीजिए। आप बहुत जल्द हमेशा हमेशा के लिए ठीक हो जाएंगे। यह बीमारी कोई क्रॉनिक रोग में नहीं आता है। अब जो लोग साइनसाइटिस के मरीज हैं उनके लिए आयुर्वेदिक उपचार प्लस योग और परहेज बताने जा रहा हूँ। साइनसाइटिस के मरीज भी सुबह गुनगुना पानी पिए और दिन भर वही मटका वाला पानी का सेवन करें और दिन में 2 से 3 बार भाप जरूर लें और परहेज में धूल और एलर्जी से बचें। और योग में एक जल नेति क्रिया होती है। नाक के इस नासिका में पानी डाला जाता है तो इस नासिका से वह पानी निकलता है। यह जो जल नेति क्रिया है उनको जरूर करना चाहिए। किसी अच्छे योग गुरु के सानिध्य में रह करके सीख करके उनको यह जल नेति क्रिया कर लेना चाहिए। और उसके साथ साथ अनुलोम विलोम प्राणायाम, भ्रामरी प्राणायाम, कपालभाति प्राणायाम आप करना शुरू कर दीजिए। आप भी बहुत जल्द ठीक हो जाएंगे। यह साइनसाइटिस बीमारी कोई क्रॉनिक रोग में नहीं आता है। अब जो लोग एलर्जी के मरीज हैं उनके लिए आयुर्वेदिक उपचार प्लस योग और परहेज बताने जा रहा हूँ। एलर्जी रोग के मरीज सुबह गुनगुना पानी पिए और वही मटका वाला पानी का दिन भर सेवन करें। हल्दी प्लस शहद का सेवन करें। दिन हो या रात परहेज में उनको ठंडी चीजें खाने या पीने से बचना है। दूध का सेवन रात में या दिन में कतई नहीं करना है। तेल में तला हुआ भुना हुआ कोई भी सामान खाने से आपको परहेज करना है। अपना पाचन तंत्र को मजबूत बनाना है। और योग में वही अनुलोम विलोम प्राणायाम, भस्त्रिका प्राणायाम, कपालभाति प्राणायाम और साथ में सूर्य नमस्कार आपको जरूर करना है। आप ऐसा करना शुरू कर दीजिए। आप भी बहुत जल्द हमेशा हमेशा के लिए ठीक हो जाएंगे। यह बीमारी कोई क्रॉनिक रोग के दायरे में नहीं आता है। अब जो लोग अस्थमा के मरीज हैं उनके लिए आयुर्वेदिक उपचार प्लस योग और परहेज बताने जा रहा हूँ। अस्थमा के मरीज जो अपना इनहेलर ले रहे हैं उसका कंटिन्यू प्रयोग करते रहना है। साथ में गुनगुना पानी सुबह तो जरूर पीना है और दिन भर वही मटका वाला पानी का सेवन करना है। परहेज में उनको ठंडी सामान या पानी कुछ भी हो, ठंडी सामान का सेवन तो कतई नहीं करना है। धूल से बचना है और अपने दिनचर्या में सुधार लाना है। और उसके साथ साथ योग में अनुलोम विलोम प्राणायाम, भ्रामरी प्राणायाम, उज्जाई प्राणायाम करते रहना है। आप यह नियमित करिए, आप भी ठीक हो जाएंगे। क्योंकि कोई भी रोग आपके इच्छा शक्ति से बड़ा नहीं है। आप जिस दिन से अपनी इच्छा शक्ति को मजबूत बना लेंगे कि मुझे इस रोग को हमेशा हमेशा के लिए ठीक कर लेना है, सच मानिए उसी दिन से आपके अंदर सकारात्मक बदलाव आने लगेगा। अब जो लोग टीबी के मरीज हैं उनके लिए आयुर्वेदिक उपचार प्लस योग और परहेज बताने जा रहा हूं। टीबी के मरीज अपना दवा का पूरा कोर्स जितना भी हो 3 महीने का वह पूरा एकदम जरूर लें। उसके साथ साथ पौष्टिक भोजन का सेवन करें और पर्याप्त मात्रा में आराम करें। अपना तनाव कम करें, समय पर भोजन करें और समय पर सो जाएं और समय पर उठ जाएं। और अपने पाचन तंत्र को तो जरूर मजबूत बना लें। योग में अनुलोम विलोम प्राणायाम, डीप ब्रीथिंग प्राणायाम, भ्रामरी प्राणायाम, कपालभाति प्राणायाम जरूर करें। आप ऐसा लगातार 3 माह पूरा कंसिस्टेंसी के साथ करिए। डेफिनेटली आप भी हमेशा हमेशा के लिए ठीक हो जाएंगे। कोई भी रोग आपके इच्छा शक्ति से बड़ा नहीं है। हर रोग को मिटाने की शक्ति आपके अंदर है। लेकिन अक्सर लोग गलती क्या करते हैं, शरीर में जब कोई रोग होता है तो अपना मनोबल गिरा देते हैं।
मायूस हो जाते हैं, जिसका नुकसान यह होता है कि बीमारी और प्रेशर के साथ अटैक करने लगता है, और यही आदमी का सबसे बड़ा गलती होता है। ठीक है, कोई बात नहीं, बीमारी आ ही गया है तो हम उसका मुकाबला करेंगे, उसका सामना करेंगे, उस पर जीत हासिल करेंगे। याद रखिएगा, मन की शक्ति से बड़ा रोग नहीं है, और किसी भी रोग को ठीक करने की शक्ति जो दवाओं में नहीं है, वह आपके अंदर ही है। बस जरूरत है उस शक्ति को जागृत करने की, और वह शक्ति तभी जागृत होगा जब आप नियमित योगा अभ्यास करना शुरू कर देंगे। योग इस प्रकृति का वह मुफ्त का दवा है जिससे आप क्रोनिक से भी क्रोनिक रोग को हरा सकते हैं, और पूर्व की भांति अपने जीवन में परम आनंद ला सकते हैं। बस जरूरत है आपको दवा के साथ साथ योग को अपनाने की। योग की ताकत को लोग पहचानते नहीं है, जानते नहीं है, इसलिए बीमारियों के लिए सिर्फ दवा का सेवन करते रहते हैं, और आजीवन सिर्फ दवाओं पर निर्भर रहना शुरू कर देते हैं। हमारी बात मानिए, आप जिस दवा का सेवन कर रहे हैं करते रहिए, साथ में योग से आप जुड़ जाइए। प्रत्येक दिन सुबह 30 मिनट योग करना शुरू कर दीजिए। चाहे साइनस हो, एलर्जी हो, अस्थमा हो, टीबी हो, आप इस रोग को बिल्कुल जड़ से ठीक कर लेंगे और अपना शरीर बिल्कुल स्वस्थ, मजबूत, तंदुरुस्त बना लेंगे, और अपने जीवन में बिल्कुल हैप्पीनेस रहना शुरू कर देंगे। सिर्फ जरूरत है आपको सही गाइडलाइन की। तो मैं आपसे विनम्र पूर्वक निवेदन कर रहा हूं कि आप आज से ही योग करना शुरू कर दीजिए, और शरीर को बिल्कुल स्वस्थ और मजबूत बनाकर परम आनंद की अनुभूति के साथ अपना जीवन यापन करना शुरू कर दीजिए। तो आज का हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट कर दीजिएगा, हम उस सवाल का उत्तर जरूर देंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और नई जानकारी के साथ।